अरे ये देखो, ये गेंडा इसके ऊपर बैठा हुआ है। कोई इसकी मदद करो, चलो। अरे ये जेसीबी है, चलो जेसीबी को लेकर चलते हैं और जेसीबी से उसको हटाएंगे। चलो जेसीबी, चलो मारो। चलो हट गया। चलो इसको ऊपर उठाते हैं। ये देखो कैसे बोल रहा है। वाह, ये क्या है? ये तो मल्टी जीप है। देखो कैसे पलटी हो गया है। इसको सीधा करना पड़ेगा। चलो जेसीबी को लेके आते हैं। चलो जेसीबी, चलो इसकी मदद करो। चलो ये जेसीबी से सीधा करेंगे इसको। चलो इधर से उठाएंगे। वाह देखो सीधा हो गया। चलो इसको चलाएंगे। ब्रुम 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 ब्रुम। वाह ये देखो, ये ट्रेन, ये तो छोटा ट्रेन और ये बड़ा ट्रेन। वाह इसको तो चक्के नहीं है आगे के। चलो इसके ऊपर रखते हैं और लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। वाह ये देखो कितना प्यारा ट्रेन। चलो इस ट्रेन को चलाएंगे। वाह देखो कैसे ट्रेन चलने लगी। वाह चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। वाह देखो कैसे ट्रेन चल रही है। चलो इसको यहाँ रखते हैं, इस बोगी को। ये देखो धक्का मार के कैसे लेके जा रही है। अरे ये तो पटरी से नीचे उतार दिया। वाह ये क्या है? ये तो भेड़ है। ये क्या, महिंद्रा ट्रैक्टर? अरे ये तो चल नहीं पा रहा। चलो इसके अंदर रखते हैं और लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। वाह ये देखो कितना प्यारा जीप है। ये क्या है? पैरोट है। अरे इसके तो एक चक्के नहीं है। अरे चल नहीं पा रहा है। चलो इसके अंदर रखते हैं और लेके चलते हैं। चलो ब्रुम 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 ब्रुम, चलो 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 इसको यहीं छोड़ देते हैं। वाह कितना प्यारा बेबी डॉल। अरे ये क्या है? वाह ये देखो कैसे बोल रहा है। चलो इसके ऊपर बैठाते हैं। बेबी डॉल लेके चलो इसको। चलो भ्रुम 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 भ्रुम, चलो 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 इसको यहीं छोड़ देते हैं। वाह ये देखो डंपर, ये हाथी राजा। ये देखो हाथी राजा, देखो कैसे ढोल बजा रहे हैं हाथी राजा। चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। चलो इसके डंपर पर रखते हैं इनको और लेके चलते हैं। ब्रुम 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 ब्रुम। चलो इनको। वाह ये देखो कितना प्यारा स्कूटी। ये क्या है? ये तो काऊ है। चलो काऊ को स्कूटी स्कूटी पे बैठाते हैं और लेके चलते हैं। चलो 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 इसको यहीं छोड़ देते हैं। वाह ये सीएनजी ऑटो रिक्शा, इसमें कौन बैठा है? घोड़ा। वाह चलो इसको चलाएंगे। वाह वेरी नाइस। चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। वाह ये देखो हेलीकॉप्टर कितना प्यारा है। चलो इसको चलाएंगे हेलीकॉप्टर को। देखो कैसे चल रहा है। वाह कितना प्यारा। फिर मिलते हैं अगले